दोस्तों अगर आपके मोबाइल में ये जो स्पीकर दिया है इससे आवाज़ आना कम हो गया है या फिर एकदम आवाज़ आ ही नहीं रहा है तो कैसे आप इसे ठीक करेंगे इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा। ठीक है, ज़्यादा कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, बस आपको कुछ हिडन सेटिंग अपने फ़ोन के अंदर करना पड़ेगा, जिसके बाद दोस्तों आपके फ़ोन के स्पीकर से साउंड आना शुरू हो जाएगा। वो भी जैसे नया नया आपने फ़ोन लिया था एकदम तेज़ आवाज़ आ रहा था ना, बिल्कुल वैसा हो जाएगा। ठीक है, और आपको ये जो ट्रिक बताऊँगा ये 2026 का बिल्कुल नया ट्रिक बताऊँगा। तो इसके लिए दोस्तों आपको वीडियो को ध्यान से देखना है, कोई भी एक सेटिंग मिस नहीं करना है। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। अगर आपको यह वीडियो पसंद आएगा तो लाइक और शेयर कर देना। तो आइए दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ कि कौन सा हिडन सेटिंग करने से आपके फ़ोन का जो स्पीकर है ये सही हो जाएगा और अच्छे से आवाज़ आना शुरू हो जाएगा। ठीक है, अब क्या होता है जैसे जैसे हमारा फ़ोन पुराना हो जाता है हमारे फ़ोन की स्पीकर से आवाज़ आना कम हो जाता है, तो सबको लगता है इसके अंदर कचरा चला गया है जिसकी वजह से जो आवाज़ है वो आना कम हो गया है। लेकिन दोस्तों ये बहुत ही बोल सकते हो ना रेयर होता है, क्योंकि इसके अंदर उतना ज़्यादा कचरा नहीं जाता कि आवाज़ आना ही एकदम बंद हो जाए, है ना। तो ये कुछ हिडन सेटिंग से सही हो जाता है। तो इसके लिए आपको करना क्या है, अपने फ़ोन में सबसे पहले तो जो सेटिंग दिया है इसे ओपन कर लेना है। अब यहाँ पर कौन सा सेटिंग करना है ये मैं आपको बताऊँ उससे पहले एक छोटा सा रिक्वेस्ट है कि अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज़ से लाइक कर दो, क्योंकि आपका एक एक लाइक हमें वीडियो बनाने के लिए बहुत ज़्यादा मोटिवेट करता है। तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक करके अपने व्हाट्सएप ग्रुप में, फेसबुक ग्रुप में वीडियो को शेयर कर दो, ताकि जिनको नहीं पता है इन सब चीज़ों के बारे में वो भी हमारी वीडियोज़ को देख कर सीख सके। ठीक है, तो अब आपको करना क्या है, सेटिंग ओपन करने के बाद यहाँ पर देखेंगे आपको एक सेटिंग मिल जाता है साउंड एंड वाइब्रेशन का। ठीक है, तो आपको इसी वाले सेटिंग के ऊपर क्लिक करना है। इस पे क्लिक करेंगे तो सबसे पहले आपको यहाँ पर साउंड मोड देखना है कि किस पर ये सेट है। अगर दोस्तों ये म्यूट पर सेट है या फिर वाइब्रेट पर सेट है तो ऐसे में दोस्तों आपके फ़ोन के स्पीकर से आवाज़ ही नहीं आएगा, है ना। इसीलिए आपको सबसे पहले आपको यहाँ पर जो साउंड मोड है इसे चेंज करना है और इससे आपको यहाँ पर साउंड वाला जो दिया ना इस पर क्लिक कर देना है। ठीक है, जैसा कि आप यहाँ पर देख लीजिए, क्योंकि गलती से क्या होता है कई बार म्यूट हो जाता है तो हमें लगता है यार हमारे फ़ोन के स्पीकर से आवाज़ क्यों नहीं आ रहा है, तो ये भी बहुत बार होता है। तो इसीलिए दोस्तों आपको ये चीज़ चेक कर लेना है। अब मान लीजिए ये सही है, आपने साउंड पर कर रखा है फिर भी स्पीकर से आवाज़ नहीं आ रहा है, तो टेंशन मत लीजिए, कुछ हिडन सेटिंग बता रहा हूँ जिसे करने से ये प्रॉब्लम सही हो जाएगा। ठीक है, तो उसके लिए आपको यहाँ पर नीचे आना है। नीचे आएंगे तो यहाँ पर देखने को मिलेगा साउंड क्वालिटी एंड इफेक्ट, तो आपको इसी के ऊपर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों अगर आपके फ़ोन के अंदर डॉल्बी एटमॉस ये सपोर्ट करता है तो इसे दोस्तों आपको यहाँ से बंद नहीं रखना है, इसे आपको ऑन कर देना है। जैसे कि हमारा ये फ़ोन बहुत ही बोल सकते हो सस्ता है, तो इसमें यहाँ पर जो डॉल्बी एटमॉस है ये सपोर्ट नहीं करता, तो इसीलिए यहाँ पर इसे ऑन करने का ऑप्शन नहीं दिया है। लेकिन अगर आपके पास थोड़ा महंगा अच्छा फ़ोन होगा तो आपको इसे ऑन कर लेना है। ठीक है, डॉल्बी एटमॉस को, इससे साउंड क्वालिटी और ज़्यादा बेहतरीन हो जाता है। जिसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको एडेप्ट साउंड के ऊपर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आप देखेंगे तो ये ऑफ रहता है, नो बूस्ट पर ये सेट रहता है। तो हमें इसे क्या करना है, बूस्ट करना है। बूस्ट आप क्या करेंगे, ओवर 60 ईयर ओल्ड ये वाला जो दिया है ना इस पर आपको क्लिक कर देना है। इससे दोस्तों ये फायदा होगा कि मान लीजिए आपके फ़ोन के स्पीकर से आवाज़ कम आ रहा है तो ये सेटिंग करने से और ज़्यादा तेज आएगा, क्योंकि क्या होता है ना ये एज के हिसाब से साउंड को बढ़ा देता है, समझ रहे हो। तो इसी हिसाब से आपको यहाँ पर इस सेटिंग को करना है। जैसे कि अगर आपका एज ज़्यादा हो गया है तो बहुत बार क्या होता है सुनने की जो शक्ति है वो कम हो जाती है, तो इसीलिए दोस्तों ये सेटिंग दिया गया है कि अगर आप इसे बढ़ा लेंगे तो जो साउंड है वो और ज़्यादा बेहतरीन आएगा, तेज आएगा। ठीक है, तो ये सेटिंग दोस्तों आपको यहाँ पर करना है। ये कुछ हिडन सेटिंग आप अपने फ़ोन के अंदर करेंगे तो स्पीकर में जो भी दिक्कत रहेगा वो सही हो जाएगा और आपके फ़ोन के स्पीकर से अच्छा खासा साउंड आना शुरू हो जाएगा। और मान लीजिए दोस्तों आपने सब कुछ कर लिया फिर भी आपके फ़ोन के स्पीकर से साउंड सही नहीं आ रहा है या फिर भी स्लो है, तो एक ट्रिक बता देता हूं जिससे दोस्तों आप साउंड को बढ़ा सकते हैं। इसके लिए आप क्या करेंगे, प्ले स्टोर को ओपन करेंगे, सर्च के ऊपर क्लिक करेंगे और यहाँ पर दोस्तों आपको क्या लिखकर सर्च करना है, वॉल्यूम बूस्टर। ठीक है, आपको यहाँ पर ये वाला ऐप मिल जाएगा जैसा कि आप देख लीजिए। तो इसे आपको अपने फ़ोन के अंदर इंस्टॉल करके ओपन कर लेना है। ओपन करेंगे इस प्रकार से ये यहीं पर ओपन हो जाएगा। ठीक है, यहाँ पर दोस्तों आप देखेंगे ये वॉल्यूम दिया, इसे आप कितना भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन यहाँ पर ये जो बूस्ट दिया ना इसे दोस्तों आपको एक साथ पूरा फुल नहीं करना है, इसे आपको क्या करना है 10-12% बढ़ाना है पहले, उसके बाद चेक करना है आपके फ़ोन के स्पीकर से साउंड बढ़ गया। अगर इतने पे बढ़ गया है तो आगे मत बढ़ाना, लेकिन अगर इतने पे भी स्लो है तो ऐसे 10% और बढ़ाकर चेक करना। ठीक है, इसी प्रकार से 10-10% इसे बढ़ाना है, एक साथ ही फुल नहीं करना है। तो इससे दोस्तों
आपके फ़ोन का स्पीकर और ज़्यादा बूस्ट हो जाएगा और जो साउंड है वो अच्छा क्वालिटी में आपको मिलने लग जाएगा। तो इसे भी आप ट्राई कर सकते हैं। प्ले स्टोर पर बहुत लोगों ने इसे जो है इंस्टॉल किया है। आप देखेंगे तो यहाँ पर आप देख लीजिए 50 मिलियन से ज़्यादा लोगों ने। तो इससे दोस्तों आपके फ़ोन के स्पीकर में कोई दिक्कत नहीं होगा, फिर आपके फ़ोन का जो स्पीकर है वो सही हो जाएगा और आसानी से तेज़ आवाज़ देने लगेगा। तो अगर आपको दोस्तों यह वीडियो और ये ट्रिक पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर करना।